एक घने जंगल में एक सांप और एक भेड़िया रहते थे। दोनों एक दूसरे से हमेशा दूर रहते थे। एक दिन जंगल में भयंकर आग लग गई। सभी जानवर अपनी जान बचाने भागने लगे। भेड़िया धुएं में फंसकर गिर पड़ा। यह देखकर सांप तुरंत उसके पास पहुंचा और अपनी फुर्ती से उसे आग से दूर ले आया। भेड़िया बहुत आभारी हुआ। उस दिन के बाद दोनों में दोस्ती हो गई। अब वे एक दूसरे की मदद करते और जंगल में खुशी से रहते थे।